असलाम ऑलेखुम वीवर्स आज मैं आपके लिए बिर्यानी की रेषिपिल आई यूँ बहुत ही मज़ेदार सी और ईजी तरीके से बन जाती है कम वक्त में वैसे तो बिर्यानी सब बना लेते हैं, अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बहुत जल्दी और इजी तरीके से बन जाएगी चलिए इंग्रीडियन्स देख लेते हैं वन केजी हमने चिकन लिया है, 750 ग्राम हमने चामल लिये हैं, इसको दो घंटे भीगोना है पचास ग्राम मैंने ये दही लिये, जो कि इसमें जाया का चिकन में और अदरक लसन का पेस्ट हमने तीन चमचे लिये हैं, लोंगी लाचे लिये हैं, 7-8 एक चमचा हमने लिये है नमक का अदरक का एक तुकड़ा ले लेना और उसको लंबे लंबे बारिक काट लेना अदरक मैं ज़ादा जालती हूँ, अदरक लसन का पेस्ट में कमदालती हूँ, अदरक दालने से ज़ादा टेस्ट आता है पचास ग्राम मैंने ये दही लिये है, जो कि जब दम पे हम बिर्यानी रखेंगे, तो ये जर्दे का रंग इसमें जायाएगा और दो चम्चे जाएंगे केव लिएक इसके अंदर हमने तॉ लिटर हमने पानी लिया है और इस पानी में नमक जादा ही पानी नमक बहुत और पानी के अब कर पानी को बना ने मुंख को अस Mich boiser और ऊसका दे सागर फेज़ाते हैं के पानी में कॊधिज और इस वाधिया को पानी को कहा हूं में दोंड नियुक्ट इस नमक बहुत skincare पानी मैं हम्सक्ता जाएं चामल बॉइल होए हमें हमारे 10 मिनट हो चुके हैं अब इसका हम पसा लेंगे चामलो को सो गिरम हमने गी लिया है तो गोश डाल दिया गोश के फोरण बाद यह सब चेदे दालना है यह पचास गिरम हमने जो दही लिया था वो डालना है मुझे थोड़ी आजाते हैं यहीं कि साफ़कर के लगई है इसको अच्छे से मीक्स करके रख देंगे हमने बीच में चिकन में चम्चा चला लिया था दस मिनट हो चुगे हैं हमारे चिकन को अभी जल चुगा है इसमें पानी दालनी के जरूरत नहीं पड़ती क्यूंकि हमने पचास गिरम दही दाला था विसी पानी से यह गल जाता है अब इसमें हम जर्देगर रंग अब एसे हमें थोड़ा थोड़ा यह दालना है कि थोड़ा हमने बचा लिया है कि हम अभी चावल दालेंगी इसके अपर विचावल अब हम चांगलों को दम पर रख देंगे हमने अपने केप पे कपड़ा रख दिया है ताकि यह दम पर आ जाए साथ से आट नट पर दम पर आ जाएगी और स्लो फिलेम पर रख देंगे बिर्यानी बनके हमारी तयार हो चुकी है अब हम डिश आउट कर लेते हैं तो यह देखिए मज़िदार सी सिंपल सी बिर्यानी हमारी तयार है बहुत कम वक्त में बनती है बहुत एज़ी तरीके से मेरे स्टाइल में माशालला जरूर बोलिएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंड में जरूर लिखेगा आपको बिर्यानी कैसी लगी